हफ्ते से ज्यादा खांसी हो गई सर। पहले लगा शायद मौसम की वजह से हो गई सर, तो अदरक की चाय पी सर, दवाई ली सर, खांसी नहीं गई सर, क्या करूं सर। सबसे पहले तो 2 से 3 हफ्ते से ज्यादा की खांसी को कभी भी हमें हल्के में नहीं लेना है, ठीक है? ये कोई गंभीर बीमारी हो सकती है? ऐसा हमेशा तो नहीं होता, लेकिन 2 से 3 हफ्ते से ज्यादा की खांसी टीबी की एक बीमारी है, वो हो सकती है। टीबी सर? तो इसीलिए खांसी अगर आपको 2 हफ्ते से ज्यादा हो रही है तो तुरंत आकर के दिखाइए, तुरंत जांच करवाइए, क्योंकि टीबी का इलाज संभव है।